Hi guys, welcome back to yet another video. एक और छोटी सी वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। आज जल्दी से एक और टेस्ट करने वाले हैं, आखिरी टेस्ट फ्रॉम आवर लास्ट शिपमेंट। इसके बाद जो पैकेट मंगाया था उसका ये लास्ट फ्लेवर है। 3 फ्लेवर्स हम लोगों ने टेस्ट किए एंड जिसमें था कॉफी कैरमल और रोज मिल्क एंड रॉकी रोड आई थिंक। हाँ, एंड उन तीनों में से हमें किसी फ्लेवर में इतना मजा नहीं आया एक्सेप्ट रोज मिल्क वाज नाइस। रॉकी रोड आई डिड नॉट रियली लाइक वेरी मच। और कॉफी कैरेमल में कैरेमल मिसिंग था, सिर्फ कॉफी का टेस्ट था, जिसकी वजह से ये जो एक्चुअल कॉफी का पैकेट है वो लास्ट में खुल रहा है। सो इसको जल्दी से टेस्ट करेंगे। अगेन गाइज, एज यूजुअल इसमें भी 19 ग्राम की सर्विंग है एक स्कूप में। तो अगेन 76% बायो अवेलेबिलिटी है, विच इज नॉट ग्रेट बट इट्स नॉट दैट बैड। कॉन्सेंट्रेट में यार अगर 75-80 भी है सो दैट्स रियली गुड फॉर मी। प्लस मोर देन बायो अवेलेबिलिटी यार, हम माई प्रोटीन मोस्टली उसकी ऑथेंटिसिटी की वजह से खरीद रहे हैं एंड मोस्टली बिकॉज ऑफ इट्स labdoor.com रैंकिंग की वजह से खरीद रहे हैं। जिन लोगों को नहीं पता है, labdoor.com इज अ प्राइवेट टेस्टिंग लैब एंड ऑल द renowned supplement manufacturers send their products to Myprotein ताकि their products को भी, उनके products को भी सर्टिफिकेशन मिल सके एंड you can आप एक कंज्यूमर की तरह you can trust on their products. Having said that, ये भाई साहब दोबारा बंद नहीं होना चाह रहे हैं, so I don't know what's wrong with that. Anyway, I'll not waste your time on that. इसको हम बाद में चेक कर लेंगे एंड जल्दी से शुरू करते हैं इसकी मिक्सिंग प्रक्रिया को जल्दी से शुरू करते हैं एंड लेट्स सी व्हाट वी हैव टुडे, है ना। ओके गाइस, आई थिंक ये मिक्स हो चुका है। कलर इसका कॉफी कैरमल से बेटर है, इट्स स्लाइटली मोर ऑन द डार्कर साइड, जो कि मुझे थोड़ा अच्छा लगा। एंड मिक्सेबिलिटी एज यूजुअल यार, माई प्रोटीन की मिक्सेबिलिटी इज ऑलवेज ग्रेट फॉर मी। मेरे को बहुत अच्छी लगती है इन लोगों की मिक्सेबिलिटी। नो लम्प्स, नो नथिंग। ओह वाओ, ओके सो इट एक्चुअली यार ये कॉफी की तरह स्मेल कर रहा है। Yep, it smells like a proper coffee. And मैं यार कॉफी का इतना बड़ा फैन नहीं हूँ बट कैरमल, मुझे सॉल्टेड कैरमल अच्छा लगा था, जिसकी वजह से मैंने कॉफी कैरमल मंगाया। आई थॉट उसने थोड़ा टेस्ट एनहांस किया होगा बट अगेन कैरमल तो आया ही नहीं टेस्ट में। सो एनीवे, yep, so this pretty much looks like coffee and it smells like coffee but टेस्ट तो पीने के बाद ही पता चलेगा। Cheers. ओके सर, तो यार ये डेफिनेटली कॉफी है। अगर आप लोगों को कॉफी का टेस्ट पसंद है, दैट मशीन वाली कॉफी, आई डोंट नो व्हाट इट्स कॉल्ड बट या नॉट द हाई एंड काइंड्स, जो आई डोंट नो व्हाट दोस, जो कॉफी वेंडिंग मशीन जो होती है बरिस्ता वाली या whatever, जैसी ऑफिस में लगी होती है, वैसी कॉफी का टेस्ट है। इट्स नॉट उतनी ज्यादा कड़वी नहीं है ऑब्वियसली बिकॉज और भी चीजें हैं इसमें, बट हाँ, सो कॉफी इज डेफिनेटली कॉफी गाइस। इफ यू लाइक इट जाके ले लो, नहीं पसंद है तो आई थिंक यू कैन स्किप ऑन इट यार। आई मीन कॉफी का टेस्ट लेना है तो कॉफी पी सकते हैं, इतना कुछ वो है नहीं। बट या पर्सनली यार, मैं दिस इज नॉट समथिंग जो मैं ऑन अ डेली बेसिस या इवन ऑन अ एवरी अदर डे या एवरी अदर 2 days मैं ये पीना चाहूंगा। प्रोटीन बायो अवेलेबिलिटी इतनी अच्छी नहीं है एंड सेकेंडली दिस फ्लेवर इज नॉट, आई एम नॉट क्रेजी अबाउट इट, इतना ज्यादा मजा नहीं आया। बट येस, इफ यू गाइज आर
जैसे कि मेरे काफी और भी दोस्त हैं जो कि कॉफी के लिए पागल है। सॉरी गाइस, सो आई डिडंट रियलाइज, मुझे पता नहीं लगा, पहली वाली वीडियो थोड़ा मैसअप हो गई। बट एनीवे, सो एज आई वाज सेइंग कि यार अगर आप लोग कॉफी हेड्स हो तो आप लोगों को ये फ्लेवर बहुत पसंद आएगा। एंड yep, I definitely like it. I like it better than coffee caramel. At least आधा इधर आधा उधर नहीं है, इट्स जस्ट कॉफी। तो प्लेन एंड सिंपल कॉफी का फ्लेवर है। तो इफ यू गाइज आर कॉफी हेड्स लाइक माय फ्रेंड्स आर, तो दिन में 3 4 5 कॉफी पीने से अच्छा है 1 2 3 प्रोटीन स्कूप पी लो, डिपेंडिंग ऑन योर वर्कआउट एंड अदर थिंग्स ऑफ कोर्स। बट हाँ, मुझे ठीक ठाक लगा फ्लेवर, थम्स अप है फ्लेवर के लिए। एंड प्रोटीन बायोअवेलेबिलिटी इतनी ज्यादा है नहीं, बट ऑथेंटिसिटी एंड Labdoor ranking, apparently it's one of the leading protein supplement manufacturers in the UK. तो मेरा तो यार ट्रस्ट फुल ऑन Myprotein की तरफ है। मैं फिलहाल किसी और ब्रांड की तरफ देख भी नहीं रहा हूँ, वेदर इट्स ओल्ड ब्रांड्स या नए। अभी काफी सारे कॉस्ट इफेक्टिव ब्रांड्स आ गए हैं। सो yeah, I'm not even looking at those brands. I understand यार काफी सारे आप लोगों में से लोग इंडियन मैन्युफैक्चरर्स की तरफ जा रहे होंगे। A lot of students who don't have the convenience कि आप कोई सा भी ब्रांड जो आपका दिल करे वो आप खरीद सके। You have a budget constraint or whatever the reason may be. तो आप लोगों के लिए यार it makes sense. For me it doesn't quite, because यार मेरे पास इतना ना समय नहीं है। You guys as students you will probably have a lot of time. तो यार बॉडी अकॉर्डिंग टू माई अंडरस्टैंडिंग में गलत हो सकता हूँ। 2 तरीके से बन सकते हैं, या तो वी डोंट स्पेंड अ लॉट ऑफ मनी नेसेसरली, बट हम अपना टाइम बहुत रिलीजियसली अगर कमिट कर रहे हैं अपनी इस हॉबी के ऊपर, तो आप अच्छे रिजल्ट्स पा सकते हैं, आई सपोज स्लोली एंड ग्रेजुअली एज दे से। या फिर यू हैव टू स्पेंड अ लॉट ऑफ मनी एंड देन you can take advantage of supplements and ये सारी चीजें, एंड सॉर्ट ऑफ थोड़ा अपना ग्रोथ को थोड़ा एक बूस्ट दे सकते हैं ताकि थोड़ा जल्दी रिजल्ट्स पा सकते हैं। सो दैट a lot of young working professionals can take advantage of। आप बड़े हो गए एंड if you're still in the hobby, तो you can take help with these supplements if your budget allows you to, ताकि आप अपनी एक्सरसाइज को, अपनी फिटनेस को, अपने लुक्स को एक नेक्स्ट लेवल पे लेके जा सके। ऑन दैट नोट गाइज, इसी सब्जेक्ट पे थोड़ा सा नेक्स्ट वीडियो में भी बात करना चाहूंगा, ऑन हाउ बॉडी बिल्डिंग वर्क कैसे करती है, ऑन हाउ यू कैन प्ले विद योर टाइम और मूव थिंग्स, शफल थिंग्स अराउंड डिपेंडिंग ऑन योर गोल्स एंड योर बजट एंड एटसेट्रा, ताकि आपके you get to your goals as soon as possible या फिर as cost effectively as possible. Random thought, sorry for that rant there, but yes, thank you so much for watching the video again. अच्छा flavor है, if you love coffee you have to have this flavor. If you do not love coffee then आप दूसरे flavors की तरफ जा सकते हैं. This is not something that I see myself drinking every day. ये एक ऐसा flavor है जिससे मैं बहुत जल्दी बोर हो जाऊंगा। Yes, उन लोगों के लिए साइड नोट जो कि अपने प्रोटीन को दूध में पीते हैं, आई एम स्ट्रिक्टली अगेंस्ट इट बिकॉज इट डिफीट्स द पर्पस ऑफ अ फास्ट डाइजेस्टिंग प्रोटीन इनटेक। तो हाँ, अगर आप फिर भी दूध के साथ पी रहे हैं तो ऐसा कोई जुर्म नहीं कर रहे। सो आप लोगों को यार आई थिंक ये फ्लेवर्स कुछ थोड़ा ज्यादा अच्छे लगेंगे एज कम्पेयर टू जस्ट पानी के साथ पीने के लिए, बिकॉज कॉफी समथिंग दैट इज दूध के साथ थोड़ा ज्यादा अच्छी लगती है। सो यस, सो दैट्स द साइड नोट फ्रॉम मी। अगर आप लोगों ने कॉफी ट्राई किया है, दूध के साथ ट्राई किया है, कैसा लगा प्लीज मुझे बता दो, एंड आई लाइक टू टॉक टू यू गाइज। तो जितने कमेंट्स कर सकते हो, जितने क्वेश्चंस पूछ सकते हो प्लीज पूछो, एंड वील पिक इट अप नेक्स्ट टाइम। ओके, थैंक्स फॉर वॉचिंग।